चल बाबू के दिखा दो। चलो चलो ठीक है मिठू ठीक है। तुम मुड़ेगा मिठू, तुम मुड़ेगा? हाँ मिठू तुम मुड़ेगा रे, घूरने चलेगा? बताओ बताओ। चलो घूरने ले चलेगा ना? तुमको खाना खाना है, खाना खाना है मिठू? बताओ बताओ, खाना खाना है तुमको? तो तुम अपने साथी को देखा आज ना, इसलिए इतना उछल कूद मचा रहा है। गाइस इधर सामने से साथी आए थे गाइस, इसी को देख के इतना ही खुश हो रहा है। मिठू थोड़ा नाच के दिखाओ, थोड़ा नाच के दिखा लो खुशी में। चलो गाइस मिठू भी नाच के दिखाएगा, तो फिर से नाच के दिखाओ, फिर से नाच के दिखाओ। पतली कमरिया तेरी मिठू मिठू, पतली कमरिया तेरी आय आय आय, तेरे चिन नजरिया तेरी आय हाय हाय। चलो गाइस नाच के दिखा दिया। चलिए किसी और करतब कराते हैं मिठू से। मिठू थोड़ा सा प्रणाम करके दिखाना, थोड़ा सा प्रणाम करके दिखाना भैया लोग को। चलो प्रणाम करो, प्रणाम करो, थोड़ा सा प्रणाम कर लो भाई लोग को, प्रणाम कर लो, प्रणाम कर लो, ऐसे ऐसे प्रणाम कर लो, प्रणाम करके दिखा दो, सब प्रणाम करके दिखा दो भैया को। दोनों पैर उठा के दिखा दो। चलिए ऐसे मूड नहीं है इसको दिखाने का, इसलिए प्रणाम नहीं कर रहा है। मिठू मिठू बोल, थोड़ा बोल बोल बोल, और कुछ बोल, और कुछ बोल। भैया लोग को प्रणाम करो, चलो चलो प्रणाम करो। नहीं करना है, नहीं करना है, बोलो बोलो, प्रणाम नहीं करना है। किया प्रणाम थोड़ा सा किया गाइस। चलिए फुल प्रणाम करो, थोड़ा सा करने से नहीं होगा। पैर उठा के दिखा दो भैया लोग को। चलो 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 डांस कर लो, डांस कर लो। देखिए गाइस सामने मुर्गा है, पता नहीं किसका है जो घर में आ गया। चलिए इसको उड़ाते हैं, पिकनिक बनेगा गाइस इसको उड़ा के। बहुत गाली देने लगेगा गाइस। चलिए कोई नहीं, पेट का वीडियो बनाते हैं। चलो गाइस चलिए पेड़ भाई थोड़ा सा नाच के दिखा दो, फिर से मन हरा भरा कर दो। चलो कूदो कूदो।